अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अहमद इजाज़, मीडियोमी क्लिनिक से बड़वाद से। आज हम बात करेंगे अचानक किसी को खांसी स्टार्ट हो जाए और फिर सबसे पहले क्या होता है, मेडिकल स्टोर पे जाएं, कफ सिरप लेके पी लें। एक बात तो ये रखें कि खांसी बजाते खुद कोई बीमारी नहीं है, ये सिम्टम है। यानी हमारे चेस्ट के अंदर कोई इन्फेक्शन होता है, हमारी चेस्ट के अंदर बहुत सारे इन्फेक्शन होते हैं, तो खांसी उनके साथ जो है आती है। तो अगर एक्यूट जो है वो कफ जो है वो किसी को स्टार्ट होगी, चाहे वो बच्चा है, बूढ़ा है, बुजुर्ग है, कोई भी है, तो उसमें एकोनाइट और सैनिक बेलेडोना 3 मेडिसिन है, तीनों को मिलाएं 200 में, दिन में 2 से 3 बार लें, खांसी ठीक। मुझे उम्मीद है कि ये नुस्खा जो है वो आपके लिए एक बेहतरीन जो है वो स्पॉटिव जो है वो ट्रीटमेंट के तौर पे साबित होगा और आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा।